सेहत के सफ़र में आपका स्वागत है। आज मैं जो नुस्खा लेकर आई हूँ उससे आप चाहे जितनी भी पुरानी आपकी खांसी हो, चाहे बलगम हो, आप 5 मिनट में उससे आराम पा सकते हैं। और इस नुस्खे से आपकी खांसी और बलगम जड़ से समाप्त हो जाएगी। अगर आपको इस नुस्खे से आराम नहीं मिलता है तो आप तुरंत मुझे कमेंट करके बताइएगा। आप लोगों की शिकायत रहती है कि मैं कमेंट का जवाब नहीं देती, तो ऐसा नहीं है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि सभी कमेंट्स के जवाब ज़रूर दूँ, लेकिन हो सकता है कुछ कमेंट्स रह जाते हों। इसके लिए मैं कोशिश कर रही हूँ कि जल्द से जल्द आप लोगों के साथ लाइव आकर सारे क्वेश्चन का जवाब दे सकूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके साथ आने वाले बेल आइकन को भी क्लिक कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं ये नुस्खा है क्या। ये देखिए, ये है अदरक। ये आपको भी एक छोटा सा टुकड़ा लेना है, उसे धोकर अच्छी तरह से छीलकर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। इस तरह से देखिए मैंने तैयार कर लिया है। अब इसमें आपको डालना है आधा चम्मच लगभग अजवाइन। ये बहुत लोग इसको ज्वाइन भी कहते हैं, वही है। अब इसमें हमें डालना है आधा चम्मच से भी थोड़ा कम हल्दी पाउडर। सर्दियों में अगर आप इस रेमेडी को हफ्ते में एक बार लेते हैं तो आपको कभी भी ज़िंदगी में सर्दी जुकाम खांसी हो ही नहीं सकता। चलिए देखते हैं कि इसे अब करना क्या है। गैस के मीडियम फ्लेम में आपको इन सबको भूनना है। कम से कम लगभग 5 मिनट तो आपको भूनना ही है ताकि ये अच्छी तरह से भुन जाए। ये सारी चीज़ें आपको अपने घर में ही मिल जाएगी और नहीं तो किसी भी आसपास जनरल स्टोर से भी मिल जाएगी आसानी से। यह नुस्खा चाहे बच्चे हो, जवान हो या बूढ़े हो, सभी के लिए बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसलिए मैं गारंटी ले सकती हूँ कि आपको इससे तुरंत ही आराम आपके खांसी बलगम से मिल जाएगा। ये देखिए भुन गया है मेरा यह सामान। अब आपको इसे उतार कर मिक्सी में पीस लेना है। मिक्सी में पीस सकते हैं या फिर आप खलबट्टे आदि में इसको कूट भी सकते हैं, लेकिन कूटने में उतना अच्छा पाउडर नहीं बनता है, इसलिए अगर मिक्सी में पीस लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। चलिए इसे हम पीस लेते हैं। देखिए तैयार हो गया है मेरा ये मिक्सी में पीसा हुआ पाउडर। अब हमें इसका 1 चम्मच लगभग लेना है और इसमें मिलाना है लगभग 1 चम्मच शहद। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और अब हम देखेंगे कि इसे लेना कैसे है। अगर आप 1 साल से 10 साल तक बच्चों को दे रहे हैं तो लगभग आधा चम्मच इसे गर्म पानी के साथ दे दें। अगर आप 10 साल से ऊपर लोगों को देना है तो आप लगभग इसका 1 चम्मच दें और गर्म पानी दें। अगर किसी छोटे बच्चे जो 1 साल से छोटे बच्चे हैं उनको देना है तो थोड़ी सी उंगली में लेकर ऐसे उनको चटा देना है। तो आप एक बार इसका यूज़ करिए और अपनी पुरानी से पुरानी जैसी भी खांसी हो, बलगम हो, उससे छुटकारा पाइए। तो यह नुस्खा आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। टेक केयर।